अस्सलाम वालेकुम। आज हम लेके आए हैं हुसैन टीवी पर हुसैन का इंजन 20 हार्स पावर। इंजन अच्छा है, बस थोड़ी केयर की कमी है। ये देखें जी, सिर्फ मैंने चैट दिखा लो जी, दामी बाग लाहौर 360 RPM है जी। सदमा में HR पंप को आर्टिशन किया है। हाथ लगा गया। ये जी स्टार्ट करने लगे थे, बंदा कोई मिला नहीं। ये जी भट्टी किसी बड़े इंजन की है। ये जी 35 हार्स पावर के इंजन की भट्टी लगाई हुई है इन्होंने। ये देखें जी 20 लिखा हुआ है जी, 20 HP। लो जी, दिल दरिया समंदरों डूंगे, कौन दिला दिए जाने हूँ। हम हाथ लगा यार ऐसे उखलो ऐसे उरा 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 इंजन विच आना चाहिए। गेड़ा व्हील ते गेड़े वाला कट्ठे आना चाहिए। लो जी, ये गेड़ा अब हमें लगाना पड़ गया खुद ही। अब सिर्फ ये आपके व्यूअर्स के लिए, अपने व्यूअर्स के लिए, क्योंकि मैं इंजन चला के खुद भी देखना था और मैंने आपके लिए भी चलवाया। ये देखेंगे हमारी वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो लेकर आते रहें। इस वीडियो में हमने किसी का नंबर नहीं दिया क्योंकि ये इंजन फॉर सेल नहीं है। ये जी आसिफ भाई हैं इस इंजन के ओनर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शुक्र अल्लाह दा जी। For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.